अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अफसोसनाक खबर है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। ज़लज़ले के झटके खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर समेत मुल्क के बेशतर शहरों में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक 6.4 शिद्दत का ज़िलज़ला रिकॉर्ड किया गया और आफ्टर शॉक का सिलसिला भी जारी है। जलजिला पैमा मरकज के मुताबिक रेक्टर स्केल पर जलजिले की शिद्दत 6.4 रिकॉर्ड की गई है। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक जलजिले का मरकज ताजिकिस्तान और उसकी गहराई 80 किलोमीटर ज़ेर ज़मीन थी।